ناظرین آج میں آپ کو حجامہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کیسے کرتے ہیں پریکٹیکل ڈیمانسٹریشن کر کے بتاتا ہوں۔ اس کو کپنگ گن کہتے ہیں اور یہ کپ ہے۔ اس زمانے میں لوگ سنک کا استعمال کرتے تھے حجامہ کے لیے، ہم آج پلاسٹک کپ کیونکہ ایزی اویلیبل بھی ہے اور اس کو پھینک بھی سکتے ہیں تو پلاسٹک کپس کو ہم استعمال کر رہے ہیں۔ اس کو عربک میں حجامہ کہتے ہیں جو انسٹرومنٹ یوز ہوتے ہیں کپنگ کے لیے۔ یہ میں نے تقریباً 3 الگ الگ پوزیشن میں کپس کو لگایا ہے۔ اب ہم جو کیفیت کے حساب سے میں نے جو کپنگ بولا اس کو ویٹ کپنگ کہتے ہیں، تو ظاہر سی بات ہے اس میں جو آپ کپ لگائیں گے پورے طور پر اس کا اسٹرانگ پریشر دینا چاہیے۔ جیسے میں نے کہا کہ صرف اگر مساج کرنا مقصود ہے آپ کا تو وہاں پر کپ لگا کے آئل لگا کے تھوڑا سا لائٹ طریقے سے مساج کریں گے تو اس کو لائٹ کپنگ کہتے ہیں۔ یہ جو پوزیشن میں جتنا آپ کو ہوا کمپلیٹ طور پر آپ نے اس کو نگیٹو پریشر کیا، کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہ ہے کہ وہاں پر خون کا جمع ہونا۔ اب کپ لگانے کے بعد تقریباً 2 منٹ تک اس کو ایسے ہی چھوڑ دینا چاہیے تاکہ اطراف کا جو بھی خون ہو وہ ایک جگہ جمع ہو جائے، اور اس کے بعد ہم کٹ لگوائیں گے، اس کے بعد ہم پھر خون کو ریمو کریں گے انشاءاللہ۔ یہ ابھی ہم ویٹنگ میں ہیں تاکہ پورا 2 منٹ ہو جائے، اور آپ دیکھیں گے کپ میں جو لوگوں کو گیسٹرک پرابلم ہوتا ہے، جیسا ہم جب بارش ہوتی ہے تو اسٹیم کے ذریعے سے جیسا آئروں کے اندر ایک اسٹیم جمع ہو جاتا ہے، اسی طرح سے جو لوگوں کو گیسٹرک پرابلم ہوتی ہے، قبض کی شکایت ہوتی ہے، ایسے لوگوں کو خون نکالنے سے پہلے ہی گیس جمع ہو جاتی ہے۔ اور ہم نے پریکٹیکلی اور سائنٹیفکلی بھی یہ باتیں بتائی ہیں کہ حجامہ کرنے سے نائٹرک آکسائڈ باہر نکلتا ہے۔ نائٹرک آکسائڈ باہر نکلنے کا فائدہ یہ ہے کہ اس سے خون کے اندر جو خون جمع ہوتا ہے وہ اینٹی تھرومبیٹک ایفیکٹ پیدا کرتی ہے، یعنی خون جمع ہونے نہیں دیتا، جس کی وجہ سے خون کا دوران چلتا رہتا ہے۔ جب یہ اسکین آپ دیکھیں گے اور اس کے کپ کے اندر جو اسکین ہے اس کو اگر آپ غور سے دیکھیں گے تو اس کا کلر الگ اور اس کا کلر الگ ہوگا، اور اطراف میں لالی ہو جائے گی اور اندر کا جو کلر بلیکش ہونا شروع ہوگا۔ اس کا مطلب خون وہاں پر بڑی مقدار میں جمع ہو رہا ہے اور اطراف سے خون جو ہے وہاں پر جا رہا ہے۔ جب کمپلیٹ 2 منٹ ہو گئے تو اب ہم کیا کریں گے، کٹ لگوائیں گے۔ کٹ لگوانے کے لیے کئی طریقے کو استعمال کرتے ہیں، مگر سب سے سیف طریقہ یہ ہے کہ سرجیکل بلیڈ جو نمبر 11 ہوتا ہے اس سے اگر کٹ لگواتے ہیں تو یہ صرف اوپری اسکن کو کٹ کرتی ہے۔ کئی لوگ ہم دیکھتے ہیں جہالت کی وجہ سے جو ڈاکٹر نہیں ہوتے یا جس کو حجامہ کرنے نہیں آتا یا کہیں پر صحیح طریقے سے انہوں نے سیکھا نہیں ہے، خون نکالنے کے چکر میں وہ لوگ کافی ڈیپ حد تک اسکن کو کاٹ دیتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے، اس سے فائدے سے زیادہ نقصانات ہوتے ہیں۔ ہم صرف سپرفیشیل اسکن کو تھوڑا سا کاٹتے ہیں، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ جسٹ ہم صرف نڈل لگا کے اٹھا دیتے ہیں۔ ہمارا مقصد بھی یہ نہیں ہے کہ وہاں سے خون کو ریمو کیا جائے۔ ہمارا مقصد اگر خون نہیں بھی آتا ہے یا تھوڑا بھی خون آتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتائی ہے کہ حجامہ میں فائدہ ہے وہ ضرور فائدہ ہوگا، کیونکہ صرف خون ہی نہیں نکلتا، اس کے اندر کافی قسم کی گیس ہوتی ہیں، اس کو خارج ہونے پہ بھی کافی حجامہ سے فائدہ ہوتا ہے۔ ابھی ہم آپ کو پہلا یہ کپ ہے اس کو ریمو کرتے ہیں۔ اب دیکھیں گے کہ کمپلیٹلی کپ کے اندر کا جو بھی کلر ہے تبدیل ہو گیا ہے۔ اس پہ ہم جو کٹ لگانے کا طریقہ ہے کہ لائن سے لگائیں، ایک ساتھ 2 جگہ کریں گے تو کافی ڈیپ تک کٹ جائے گا۔ دیکھیں میں آپ کو نیڈل سے ابھی میں کٹ لگاتا ہوں، یہ دیکھیے
कैसे हम कट लगाते हैं। देखिए ये हमने कट लगवाया तो थोड़ा सा खून आना स्टार्ट हुआ, फिर हम कप लगाएंगे और फिर वहाँ से फिर एक मरतबा कप लगा के पूरा स्ट्रॉन्ग कपिंग करेंगे तो अंदर का जो गर्मी है वो आहिस्ता, जो खून जो जमा हुआ है वो निकलना शुरू होगा। ये जो है देखिए कैसे हम कट लगाते हैं। याद रखें कि जहां पर एक मरतबा कट लगा दिया उस जगह पे रिपीटेड ना हो और ना ही बहुत डीप हमें जो है कट लगवाना है, सिर्फ स्किन की सरफेस है उस सरफेस को हम थोड़ा सा काटते हैं। इसी तरह से आप देखेंगे यहाँ पर फिर से एक मरतबा हम कट लगाते हैं, ये एक लाइन से आप करते रहिए ताकि रिपीटेड कपिंग, रिपीटेड हिजामा या रिपीटेड निडल एक जगह पे ना हो। तो ये तरीका ही सेफ है जो हम कर रहे हैं, इससे हटके जो तरीके अख्तियार करते हैं और इससे हटके काटने के लिए जो नॉर्मल ब्लेड इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ही नुकसान देती है। अब जब फिर कट लगवाने के बाद हमें 2 से 3 मिनट तक इसको छोड़ देते हैं तो 2 से 3 मिनट के अंदर जो खून है वो कॉगलेट होना शुरू हो जाता है, उसके बाद फिर हम इसको रिमूव कर देते हैं। अब ये जो खून निकलना, कभी कुछ लोगों को बड़ी मकदार में खून निकलता है, 2-2 कप 3-3 कप आता है, मगर जो हिंदुस्तान के ज़्यादातर जो लोग, जो तमिलनाडु कर्नाटका के लोग हैं, इनको बड़ी मुश्किल से 1/2 कप खून निकलता है। और कई लोग ऐसे होते हैं जो बड़े मोटे मोटे होते हैं, वो लोगों को कभी खून ही नहीं निकलता, सिर्फ 1 या 2 ड्रॉप निकलते हैं, इसके बाद खून नहीं निकलता। कभी हमने देखा कि जो ईरान और इराक के लोगों को जब हम कपिंग करते हैं तो कम से कम 5-5 या 6-6 कप खून आना शुरू हो जाता है। तो अभी हम इंतज़ार कर रहे हैं 2 मिनट तक, और कुछ पोजीशंस हैं जो पर्टिकुलरली पोजीशन पे खून ज़्यादा आएगा, कुछ पोजीशन पे कम आएगा। इस पॉइंट को जिसको हम सुन्ना पॉइंट के नाम से जानते हैं, जो पॉइंट नंबर 11 है एज़ पर द कपिंग नंबर, इस पे देखेंगे तो इनका जो कप तकरीबन पौ से भी ज़्यादा भर चुका है खून से, और ये कप और ये कप को अगर आप देखेंगे गौर से तो बहुत ही कम खून वहाँ से निकला है। चाहे यहाँ से हो चाहे यहाँ से हो, खून तो निकलेगा, मगर इस पोजीशन में अगर आप कपिंग करेंगे तो इसका फ़ायदा अलग होगा, इस पॉइंट पे करेंगे तो अलग फ़ायदा होगा और इस पॉइंट पे करेंगे तो अलग फ़ायदा होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हिजामा करवाते थे वो 7 सर्विकल, यानी जो हड्डियाँ हैं सर्विकल 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 सर्विकल के नीचे कप लगाते थे, ये हदीस से हमें मिलता है। तो लोग ज़्यादातर हिजामा इसी जगह पे करते हैं और तकरीबन 2 से 3 मिनट के बाद जो खून निकलता है, कई लोग हैं जो खून निकलता है उसके ऊपर रिसर्च किए हैं, जैसा जापानी से एक डॉक्टर है, तकरीबन 2000 पेशेंट्स पे उसने रिसर्च किया है और उससे साबित किया है कि इस पोजीशन से जो खून निकलता है वाकई वो गंदा खून है। और इसी तरह से कुछ लोग और हैं जो डॉक्टर्स हैं, वो लोग जो खून निकलता है हिजामा के बाद उस खून की कंप्लीट स्टडी कर रहे हैं लेबॉरेटरी में। सबसे बड़ी बात यह है इसके निकालने का तरीका मालूम होना चाहिए, इसके लिए कॉटन या टिश्यू पेपर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और कब जब निकालेंगे तो खून हो सकता है कि पूरा जिस्म तक नीचे तक आ जाए, कोशिश ये करें कि एक कतरा खून भी मिसप्लेस ना हो और वो कप में आ जाए। अभी हम एक कप निकाल रहे हैं, अभी हमने कप निकाल दिया, अभी देखिए थोड़ा सा ही खून इसके अंदर है, इसमें बहुत कम खून निकला है। और थोड़ा थोड़ा खून वो कम से कम 1/2 से 1 मिनट तक आता रहेगा। इसी तरह से अगर हम देखेंगे दूसरा कप हम निकाल रहे हैं जिसमें काफ़ी खून आया है, हो सकता है कि अगर उस कप को ढंग से ना पकड़ा जाए तो पूरा खून जो है पेट में आ सकता है, तो बहुत एहतियाती से इसको निकालना चाहिए। आप इसमें देख सकते हैं
कि खून कितना गाढ़ा निकला है। अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ा भी खून एक जगह से दूसरी जगह नहीं गया। इसी तरह से तीसरा कप हम निकाल रहे हैं, इस कप से कम खून निकला है। अभी देखिए थोड़ा थोड़ा खून वो कम से कम आधे से एक मिनट तक आता रहेगा। ये हिजामा करने के बाद थोड़ा थोड़ा खून जो निकलेगा, इससे परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, खून को मुंजबित होने का टाइम है। तो ये थोड़ा थोड़ा खून आता रहेगा, या तो उसको इस तरह से रख के अब छोड़ दें, या वो अपने आप ही बंद हो जाएगा। इन्फेक्शन ना हो इसके लिए कई एंटीबायोटिक पाउडर मिलते हैं बाज़ार में, तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मगर कुछ लोग जैतून का और कुछ लोग किसी भी किस्म के जैसा फटकड़ी का सफ़ूफ भी इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो ख़ुद भी जो है एक बेहतरीन खून को रोकने वाली दवा है और इन्फेक्शन को दूर करने वाली दवा है। तो नाज़रीन, आज हमने आपको हिजामा का प्रैक्टिकल डेमॉन्स्ट्रेशन करके बताया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपके मोहल्ले के करीब कोई भी अगर डॉक्टर होता है जो हिजामा करता है, जो सही इल्म उसके पास है, तो आप चांद के 17 तारीख, 19 तारीख और 21 तारीख को उसके पास जाके हिजामा करवाया करें। अगर कोई बीमारी है तो उसका भी इलाज करें, अगर बीमारी नहीं है तो बीमारी बचने के लिए भी कई पॉइंट्स हैं, हिजामा करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुबहाना ताला उसमें शिफा रखेगा। नाज़रीन, आज मैं आपको ड्राई कपिंग किसको कहते हैं और कैसा करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। मिसाल के तौर पर आपको पर्टिकुलरली एक जगह पे अगर कप लगाना है तो जस्ट आप थोड़ा सा उसको नेगेटिव प्रेशर देंगे। अगर समझो कि मसल्स ज़्यादा हैं, ज़्यादा अगर आपको पेन हो रहा है, तो वो जगह पे आप स्ट्रॉन्ग कपिंग के लिए ज़्यादा खींचेंगे, या वहाँ से खून निकालना है तो भी जो है स्ट्रॉन्ग कपिंग होगा। तो ये कुछ पोजिशंस हैं, सा पीठ में दर्द है तो ये जगह पे कपिंग करने से काफ़ी हद तक फ़ायदा होती है। इसी तरह से अगर कोई मूविंग कपिंग कहते हैं, मूविंग कपिंग किसको कहते हैं, मैंने आपको बताया कि अगर मसाज करना हमारा मकसद है तो ऑयल डाल के, कोई भी ऑयल चलेगा, कोई भी ऑयल से मसाज कर सकते हैं। सिर्फ हमारा मकसद ये होता है कि उस ऑयल से के जो कप होता है वो एक जगह से दूसरी जगह मूव हो बिना कोई तकलीफ़ के। मैं एक आपको मूविंग कपिंग का डेमॉन्स्ट्रेशन बताता हूँ। मिसाल के तौर पर ये कप हमने यहाँ से लगाया और फिर मुझे अगर मूव करना है तो समझो कि थोड़ा सा मैंने मूव कर दिया, तो यहाँ का मवाद यहाँ आ गया, इसको कहते हैं इमाला। मिसाल के तौर पर मैंने कप लगाई और मुझे मूव करना है एक जगह से दूसरा, इसको कहते हैं मूविंग कपिंग। तो हमारा मकसद यहाँ का जो मवाद जमा हुआ है दूसरी तरफ लाना, क्योंकि ये लिम्फेटिक ड्रेनेज होता है अतराफ में। या सिर्फ मसाज करना मकसद है तो लाइट कपिंग करके, एकदम लाइट कपिंग करके आप कप को घुमा सकते हैं इस तरह से, तो आपको हाथों से जो मसाज करते हैं उसकी करने की ज़रूरत नहीं है। इसको मसाज कपिंग या मूविंग कपिंग कहते हैं। ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे तो पेशेंट को तकलीफ़ होगा, या आप एक पोजीशन पे इसको लगा के छोड़ भी सकते हैं कमर के दर्द के लिए। अभी शियाटिका अगर किसी को है, अरकुन निसा है, तो भी हम कपिंग ये पोजीशन पे लगा सकते हैं। ये अलग अलग पॉइंट्स हैं जहाँ पर कपिंग कर सकते हैं। और एक ज़रूरी बात यह है कि हो सकता है कि जिस जगह पे आप कप लगाते हैं तो उस जगह पे जो मार्क जो बनता है वो मार्क को डरने की ज़रूरत नहीं है, वो 2 से 3 दिन में अपने आप चले जाएगी। जहाँ पर ज़्यादा तकलीफ़ है वहाँ पर वो मार्क ज़्यादा डार्क तरीके से रहेगा, तो उसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। नाज़रीन, आज हमने आपको ड्राई कपिंग का तरीक़ा बताया है। ये ड्राई कपिंग करने के लिए या तो कप का इस्तेमाल कर सकते हैं, या ग्लास का इस्तेमाल कर सकते हैं, सिंक का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसी तरह से बैम्बू का इस्तेमाल कर सकते हैं। बस मकसद ये है कि वहाँ पर नेगेटिव प्रेशर फॉर्म किया जाए। नाज़रीन, आप देखिए हम इस प्रोग्राम में
कई थ्रॉपीज को बताने की कोशिश की है जिसके अंदर तिब्ब नबूवी है। हमने तिब्ब नबूवी के अंदर देखा कि प्रिवेंशन कैसा करना है और क्यूर कैसा होता है, और हमने तिब्ब नबूवी के अंदर एक्सटर्नल ट्रीटमेंट्स और इंटरनल ट्रीटमेंट्स भी हमने देखा, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दवाएं बताई जो ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल होती है और जो ग़िज़ा बताई जो दवा के तौर पर इस्तेमाल होती है, उसके बारे हमने काफ़ी तफसील से आपके सामने रखा। इसके बाद हमने इस प्रोग्राम में एक्यूपंचर के बारे में काफ़ी तफसीलात आपके सामने रखी कि एक्यूपंचर का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, एक्यूपंचर होता कैसे है, निडल कैसा होता है, और प्रैक्टिकल डेमोंस्ट्रेशन करके हमने आपको एक्यूपंचर के बारे में बताया। फिर हमने आपको कपिंग के बारे में, हिजामा के बारे में, हिजामा की हदीसें बयान करके उसकी पूरी हिस्ट्री बता करके कितने अकसाम हिजामा के होते हैं वो हमने बताया। सिर्फ इतना नहीं बल्कि कौन सी पोजीशन में कौन सा पॉइंट डालना चाहिए उसके बारे में बता के प्रैक्टिकल डेमोंस्ट्रेशन किया। एक तो हमने ड्राई कपिंग का भी करवाया और हमने हिजामा का भी करके बताया। अब वक्त आ गया है आपको अलविदा कहने का। हमारे इस प्रोग्राम में आओ इल्म तिब सीखें, आओ तिब जानें। इस प्रोग्राम में हमने आपको कई थ्रॉपीज बताने की कोशिश की है। शायद इस प्रोग्राम से वाकई आपने कुछ इल्म सीखा होगा, तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह सुबहाना हो ताला हमें इल्म तिब अता फरमाए और हमारे ज़रिए से कई लोगों को इलाज करके सेहतमंद होने के लिए एक मौका फराहम करें। अगले प्रोग्राम तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।